प्रेज द लॉर्ड। दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज रात की प्रार्थना में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि प्रभु यीशु मसीह आपकी अगुवाई करेंगे। प्रभु यीशु मसीह पवित्र आत्मा आपको सही रास्ता दिखाएंगे। हो सकता है आप अपने जीवन के ऐसे पड़ाव पर हों जहां पर अब आपको कोई भी रास्ता नजर नहीं आ रहा, मानो सब रास्ते आपके लिए बंद हो गए हैं। किस रास्ते पर आप जाएं, क्या आपको करना है, कुछ भी समझ नहीं आ रहा। तो आज का वचन आपके लिए है, क्योंकि परमेश्वर का वचन आज आपको सही रास्ता दिखाएगा। एक वचन हम लोग पढ़ेंगे यशायाह की किताब उसका 30 अध्याय और 21 पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है कि जब कभी तुम दाहिनी और बाईं ओर मुड़ने लगो, तब तुम्हारे पीछे से यह वचन तुम्हारे कानों में पड़ेगा कि मार्ग यही है, इसी पर चलो। दोस्तों, यहाँ पर परमेश्वर का वचन इजराइलियों के लिए कहता है। यशायाह भविष्यवक्ता कुछ इस प्रकार से कहते हैं कि जब कभी तुम दाहिने या बाएं मुड़ोगे, जब कभी तुम्हारे जीवन में ऐसा रास्ता आएगा कि जब तुम्हें समझ ना आए कि तुम्हें किधर मुड़ना है, किस ओर तुम्हें चलना है, कौन से रास्ते पर तुम्हें चलना है, तब पवित्र आत्मा परमेश्वर तुम्हारे पीछे से तुम्हारे कान में बातचीत करेगा, तुम्हारे कानों में बातचीत करेगा और तुमसे कहेगा कि हाँ, कि यही सही रास्ता है। यानी कि दाएं चलो या फिर बाएं चलो, परमेश्वर तुम्हारी अगुवाई करेगा कि किस रास्ते पर तुम्हें चलना है, दाहिने चलना है या फिर बाएं चलना है। ये परमेश्वर तुम्हें बताएगा। कैसे बताएगा? कि तुम्हारे कान में आवाज आएगी, तुम्हारे कान में, तुम्हारे पीछे से एक आवाज, एक धीमी आवाज, एक मधुर आवाज आएगी, जो आवाज तुम्हें ये बताएगी कि सही रास्ता कौन सा है, जो आवाज तुम्हें बताएगी कि इस रास्ते पर चल। दोस्तों, आज शाम में मैं आपसे भी कहना चाहूँगा कि परमेश्वर का वचन आपसे भी इसी प्रकार से बातचीत करता है। परमेश्वर का वचन आपको भी गाइड करेगा। जिस प्रकार से यहाँ पर इजराइलियों के विषय में लिखा है, उसी प्रकार से परमेश्वर का वचन आज भी जीवित, जिंदा है और अपने लोगों से बातचीत करता है। आज परमेश्वर का वचन आपसे कहता है कि परमेश्वर आपके कान में आवाज़ देगा, परमेश्वर आपके कान में आवाज़ देगा, आपसे बातचीत करेगा। वो धीमी आवाज़, मधुर आवाज़, परमेश्वर की आवाज़ आपको सुनाई देगी और वो आवाज आपको बताएगी कि आपको किस रास्ते पर चलना है। वो आवाज आपको बताएगी कि कौन सा मार्ग आपके लिए सही है। वो आवाज आपको बताएगी कि क्या आपको अपने जीवन में करना है। तो इसलिए दोस्तों, आपको चाहिए कि आप प्रभु से प्रार्थना करें। जब आप ऐसी जगह पर आ गए हैं जब आपको रास्ते नजर नहीं आ रहे, तो इस समय आप प्रभु यीशु मसीह से प्रार्थना करें। आप प्रभु यीशु मसीह से प्रार्थना करें, क्योंकि जब आप प्रार्थना करेंगे तो वो आपसे बातचीत करेगा। आपके कान में वो अपनी आवाज को देगा कि ये सही रास्ता है, तू ये काम कर, ये तेरे लिए सही है, ये तेरे लिए गलत है। वो तुझे गाइड करेगा। क्यों? क्योंकि वो तेरा वर्तमान, भविष्य सब कुछ जानता है। तेरे लिए क्या भला है, क्या बुरा है, कौन सा सही रास्ता है, कौन सा गलत है, वो सब कुछ जानता है। यदि आप उस पर भरोसा रखेंगे, उससे प्रार्थना करेंगे, तो वो निश्चय आपको गाइड करेगा। तो दोस्तों, प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन। जय मसीह। सिस्टर, ब्रदर, मैं वेस्ट बंगाल से बिलोंग करती हूँ। मैंने आपको प्रे रिक्वेस्ट भेजी थी और आपने मेरे लिए प्रे कर दी और मेरे प्रभु ने मेरे को भला चंगा कर दी। मेरा एलर्जी सब ठीक हो गया। आपका भी लाख लाख कोटि कोटि धन्यवाद करती हूँ। आपका पूरा टीम का धन्यवाद करती हूँ और प्रभु का भी लाख लाख कोटि कोटि धन्यवाद करती हूँ। जय मसीह की। आमीन। सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर शाम के लिए, और मैं आशा करती हूँ आपने वचन के द्वारा आशीष पाई है। सो आइए हम सब मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद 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 करते हमारे जीवित सामर्थ्य प्रभु, अल्फा और ओमेगा, आदि और अंत हमारे प्रभु यीशु मसीह, हम आपका धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद करते प्रभु कि तू हम सब का अगुवाई करने वाला हमारा अगुआ है। परमेश्वर, हम तेरा धन्यवाद करते प्यारे खुदावन। धन्यवाद करते प्यारे परमेश्वर कि सच में प्रभु तूने दिन भर में सुरक्षित रखा, संभाले रखा प्रभु जी, हर एक ज़रूरतों को पूरा किया प्रभु जी, हर एक खौफ खतरों, हर एक नुकसान से, हर एक दुर्घटना से बचाया प्रभु, और सुरक्षित प्रभु यीशु मसीह
हमें रखा है कि हम इस पल में परमेश्वर प्रभु तेरा धन्यवाद उन तमाम बातों के लिए कर सकें। ये समय है प्रभु तेरी महिमा का परमेश्वर, तुझे आदर देने का, तुझे सम्मान देने का प्रभु, तुझे धन्यवाद देने का प्रभु। और आज हर एक जन प्रभु अपने हृदय को तैयार करते हुए प्रभु जी तुझे अपने जीवनों से, अपने हृदय से प्रभु धन्यवाद दे रहा है, आदर दे रहा है प्रभु। आज दिन भर की उन तमाम बातों के लिए प्रभु जो उनके लाइफ में प्रभु तूने आज किया है, वो बड़ा आश्चर्य कर्म, वो अद्भुत काम प्रभु, वो भलाई परमेश्वर पिता जो आज के दिन में परमेश्वर तूने अपने लोगों के जीवन में की है। हर एक जन प्रभु अपने मुंह को खोल कर पिता तेरी ओर प्रभु स्वर्ग की ओर देख कर प्रभु धन्यवाद कर रहा है। हालेलुया, धन्यवाद करते परमेश्वर। जिस प्रकार प्रभु यीशु मसीह भजनकार दाऊद भी इस बात को कहते हैं कि परमेश्वर मैं तेरी भलाइयों का वर्णन करूंगा और मैं तेरा धन्यवाद करूंगा। हाँ परमेश्वर, हम सब प्रभु इस बात के लिए धन्यवादी हैं क्योंकि प्रभु तू पग पग में, पल पल में परमेश्वर हमारी रक्षा करता है, हमारे संग संग चलता है, हमारी अगुवाई करता है प्रभु। और धन्यवाद परमेश्वर, आज दिन भर में परमेश्वर तू हमारे संग संग रहा प्रभु, हमारी हिफाजत की प्रभु, हर एक जन के संग में, उनके परिवार, उनके बच्चों के संग में प्रभु तू रहा। मेरे पिता, हम तेरा धन्यवाद करते हैं मेरे परमेश्वर पिता। आज की ये सुंदर शाम परमेश्वर पिता, आपके लोग परमेश्वर पिता आपको महिमा दे सके मेरे खुदावन। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता जो वचन के द्वारा आज की शाम में आपने बातचीत किया है कि सच में मेरे परमेश्वर प्रभु तो अपने लोगों को प्रभु यीशु मसीह राह दिखाता प्रभु, उनकी अगुवाई करता है, जिस मार्ग में उन्हें चलना होता है प्रभु, चाहे उन्हें दाएं चलना है चाहे उन्हें बाएं चलना है प्रभु, तेरी मधुर और मीठी आवाज़ उनके कानों में पड़कर प्रभु उन्हें अगुवाई करती है। हाँ परमेश्वर तू अपने बेटे बेटियों की अगुवाई करता है। और आज परमेश्वर प्रभु बहुत से भाई बहन है प्रभु यीशु मसीह जो अपनी लाइफ में कंफ्यूज हैं कि वो किस डायरेक्शन में चले, क्या उनके लिए सही है और क्या उनको उनके जीवन में करना चाहिए। बहुत सी बातों के लिए कंफ्यूज हैं, डाउटफुल है पिता। मैं दुआ करती हूँ कि आज ये वचन प्रभु उनसे बातचीत करता है, आज ये वचन प्रभु उनके लिए है पिता। आज ये वचन परमेश्वर हर एक उस विश्वासी जन के लिए जो इस समय प्रार्थना कर रहे हैं और इस वचन को जिन्होंने सुना है, हर एक से प्रभु तूने इस वचन के द्वारा बातचीत किया है क्योंकि प्रभु तू उन सब का अगुवा है प्रभु जी, क्योंकि तूने हम सबको बुलाया है, तूने हम सबको चुना है अपनी पवित्र प्रजा होने के लिए। जिस प्रकार इजराइलियों की प्रभु यीशु मसीह आप अगुवाई करते, उन्हें प्रभु यीशु मसीह आप जंगल से लेकर गए, वहां पर आपने अगुवाई किया प्रभु जी, प्रभु हर मार्ग में उनकी अगुवाई किया परमेश्वर। ऐसे ही प्रभु तू हमारा प्रभु है मेरे खुदा जो हमारे पग पग में, हमारे स्टेप स्टेप में परमेश्वर हमें अगुवाई करता परमेश्वर। मैं धन्यवाद करती हूँ आज इस वचन को सुनकर प्रभु हर एक जन इस बात पर विश्वास करे प्रभु कि उनके लाइफ का हर एक काम और उस काम को करने के लिए उस काम में किस प्रकार चलना है और उस काम को किस प्रकार अंजाम देना है परमेश्वर, वो तेरे आत्मा के द्वारा अगुवाई किए जाएंगे और ये वचन उनके जीवन में फुलफिल हो, ये वचन उनके जीवन में प्रैक्टिकली वर्क करे परमेश्वर। धन्यवाद पिता, जितने भी लोग परमेश्वर अपने जीवन में चाहते हैं प्रभु कि वो आपकी अगुवाई के अनुसार चले, आपकी गाइडेंस के थ्रू चले, क्या सही है, किस प्रकार प्रभु उनके लाइफ में कार्य हो प्रभु जी, उन्हें नहीं समझ में आ रहा है, परंतु पिता तेरा आत्मा जो सत्य का आत्मा है, जो हमारा सहायक है, आज की शाम में प्रभु उनकी अगुवाई करे। आज की शाम में प्रभु उन्हें एक नया मार्ग दिखाए प्रभु, आज के दिन में प्रभु उन्हें उन बातों में क्लियर करे जिसके लिए वो डाउटफुल हैं परमेश्वर। आप अपने वचन के द्वारा, आप अपनी आत्मा के द्वारा, आप अपनी आवाज के द्वारा प्रभु जी उन्हें प्रभु अपनी बातों को प्रकट करे परमेश्वर। आज की शाम में मेरे पिता हर एक जन प्रभु तेरी ओर अपनी आंखों को लगाए हुए है, हर एक जन प्रभु अपने विषयों को लेकर तेरे पास आया है, अपनी परेशानी को लेकर, अपनी चिंता को लेकर, अपने लाइफ के स्ट्रगल्स को लेकर, हर एक संकट विपरीत समय प्रभु तेरे सम्मुख लेकर वो आए हैं प्रभु जी, इस आशा, इस उम्मीद में परमेश्वर कि तू उनके जीवन में कार्य करेगा। और आज ये समय है परमेश्वर पिता, ये शाम है परमेश्वर जब तेरे लोग प्रभु इस प्रार्थना के माध्यम से अपनी बातों को तेरे आगे खुलकर रख रहे हैं पिता, जब वो अपने बच्चों के लाइफ को आपके आगे रख रहे हैं, जब पिता परमेश्वर परिवार की उन समस्याओं को जिसके लिए प्रभु, जिसे देखकर प्रभु उनका लाइफ प्रभु बहुत ही ज्यादा घुटता चला जा रहा है प्रभु, उस सिचुएशन को आपके आगे रख रहे हैं पिता मेरे प्रभु जी, अपने कर्जे को प्रभु, अपने लाइफ की उन सारे श्रापों को प्रभु, उन लाइफ के बंधनों को परमेश्वर, उन लाइफ के अंधकार को परमेश्वर, उन लाइफ की गलत बातों को पिता आज वो आपके आगे रख रहे हैं पिता यीशु मसीह नासरी। मैं प्रार्थना करती हूँ पिता कि वो सारी बातें, वो सारी प्रॉब्लम्स इनकी लाइफ से दूर हो जाएं और कहते परमेश्वर कि प्रभु ऐसे समय में प्रभु आप इन्हें स्ट्रॉन्ग करे, मजबूत करे, विश्वास में बढ़ाए, वचन में बढ़ाए, ताकि प्रभु तेरा वचन इन्हें मजबूत करके प्रभु इस परिस्थिति से किस प्रकार बाहर निकलना है प्रभु वो बता सके परमेश्वर पिता। धन्यवाद प्रभु, हर एक अंधकार की बातें, हर एक श्राप, हर प्रकार के गलत बातें इनके जीवनों से जाएं यीशु मसीह के नाम से, क्योंकि प्रभु ये आशीषों के वारिस है, क्योंकि आपने इन्हें आशीषित ठहराया है प्रभु, आपने इन्हें प्रभु ज्योति की संतान बनाया प्रभु। हम आपका धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। आज की शाम
शाम में प्रभु जी जो भी चिंता फिक्र प्रभु यीशु मसीह इनकी लाइफ की है प्रभु, यदि अपने बच्चों की मैरिज के लिए, उनके फ्यूचर के लिए प्रभु, उनके स्टडीज़ के लिए प्रभु यीशु मसीह, फिर अपने अपने भविष्य के लिए प्रभु ये चिंतित हैं, तो प्रभु हर एक वो चिंता जो आज ये लिए हुए बैठे हैं प्रभु आपके ऊपर डालते हैं। प्रभु आप इन्हें रिलैक्स करें, आप इन्हें प्रभु यीशु मसीह हर प्रकार की चिंता से आज़ाद करें। प्रभु धन्यवाद करते प्यारे परमेश्वर कि आपने अपने लोगों की सुधि लिया प्रभु जी, उनकी प्रार्थना का उत्तर प्रभु हाँ आमीन में दिया है परमेश्वर। प्रभु इस समय जितनी प्रार्थना विनती यूट्यूब कमेंट बॉक्स के द्वारा आई हैं यीशु मसीह के नाम से उन सारी विनतियों को आपके आगे रखते हुए और उनके लिए प्रार्थना करते पिता, अपने हाथों को बढ़ाते परमेश्वर पिता कि एक एक भाई के जीवन में, एक एक बहन के जीवन में जो प्रार्थना रिक्वेस्ट आज की शाम में दी है यीशु मसीह के नाम से कार्य हो, यीशु मसीह के नाम से उन ट्रैप दूर हो जाए, यीशु के नाम से एडिक्शन दूर हो जाए, यीशु के नाम से अंधकार दूर हो जाए, यीशु के नाम से वो प्रॉब्लम, वो समस्याएं उनके जीवन से दूर हो जाए जो उनकी लाइफ को इफेक्ट कर रही हैं पिता। प्रभु तेरी आशीषें, तेरा अनुग्रह, तेरी दया, तेरा प्रेम इनके जीवन के लिए बोलते हैं। धन्यवाद। आज जितने लोग बीमार हैं, अस्वस्थ हैं, रोगी हैं, हॉस्पिटल्स में हैं, सीरियस कंडीशन में है, यीशु मसीह के नाम से प्रभु उनकी सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाए यीशु मसीह के नाम से। धन्यवाद करते प्यारे परमेश्वर कि आपने हर एक रोगी, हर एक बीमार जो इस समय बीमार, इस समय रोगी हैं प्रभु, हॉस्पिटल में एडमिट है प्रभु जी, जो भाई बहन इस समय प्रभु जो बीमार हैं उन लोगों के लिए प्रार्थना कर रहे हैं खुदावन, मैं आपसे विनती करती हूँ यीशु, मैं आपसे प्रार्थना करती हूँ वो सारी बीमारी जो उनके शरीरों को घायल कर रही है, जो उनके शरीरों को दुख दे रही है, जो बीमारी उनके शरीर को दुर्बल कर रही है यीशु मसीह के नाम से, उन बीमारियों को मैं आज्ञा देती हूँ इसी समय निकल जाए यीशु के नाम से। सिकनेस गेट आउट इन द नेम ऑफ जीसस। आई कमांड यू इन द नेम ऑफ क्राइस्ट, आई कमांड यू इन द लॉर्ड जीसस नेम, गेट आउट इन द नेम ऑफ जीसस। निकल जाओ हर एक वो बीमारी, हर एक वो दर्द, हर एक वो तकलीफ, हर एक वो चोट यीशु के नाम से दूर हो जाए प्रभु। तेरी चंगाई इसी समय प्रभु इनके शरीरों में बहने लगे। थैंक यू लॉर्ड जीसस फॉर अ कंप्लीट हीलिंग, फॉर अ कंप्लीट हीलिंग लॉर्ड जीसस। धन्यवाद पूर्ण चंगाई के लिए प्रभु, उस पूर्ण छुटकारे के लिए जो आज की शाम में तूने अपने लोगों को दिया। धन्यवाद पिता, हम सब की विनतियों को सुना प्रभु। आप अपने लोगों से, हाँ परमेश्वर पिता, छोटे बच्चे से लेकर बड़े बुजुर्ग प्रभु जितने भी आज इस प्रार्थना में शामिल हैं, आप उनसे बहुत प्रेम करते हैं पिता। आपने उन्हें बनाया है, आपने उन्हें रचा है क्योंकि आप उनसे प्रेम करते हैं पिता। आप उनके जीवन को सेफ एंड सिक्योर करना चाहते हैं प्रभु। और मैं चाहती हूँ परमेश्वर कि आज की शाम में प्रभु हर एक के क्लोज आप आए प्रभु, हर एक से बातचीत आप प्रभु पर्सनली करें परमेश्वर, और इनकी अगुवाई कीजिए प्रभु जी। धन्यवाद करते आपके नाम से इन्हें और इनके घराने को, इस मिनिस्ट्री को आशीष देते हुए प्रार्थना यीशु मसीह के नाम से मांगते, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।